हेलो गाइस, अभी ये देखिए अभी पूरा सेफ्टी लगा दिए हैं। जेसीबी यहाँ पे खड़ी है। अभी यहाँ पे पूरा सेफ्टी लग गया। अभी एस्फॉल्ट अभी चारों तरफ से काटा जा रहा है। उसके बाद से काट के फिर इसको हापड़ किया जाएगा। देखिए कितना आराम से अभी इसको कटर चलाया जा रहा है। एस्फॉल्ट कटर जो 3 साइड से कट गया, लगभग 1 साइड के बाकी है, उसको काट के उसके बाद से जेसीबी से हापड़ होगा। फिर देखा जाएगा कि अंदर में नीचे में कितना का इंची का पाइप है। देखिए कितना आराम आराम से इसको चलाया जा रहा है। एस्फॉल्ट कटर ये है, एस्फॉल्ट काटने के लिए अच्छा है। प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब।